एयरप्लेन के टायरों में नाइट्रोजन क्यों भरी जाती है? हवा में 78% तक नाइट्रोजन होती है, जबकि 21% ऑक्सीजन और 1% अन्य गैस। नाइट्रोजन से रबर को कोई नुकसान नहीं होता, जबकि ऑक्सीजन से टायर खराब हो जाते हैं। ऑक्सीजन से अक्सर टायर की इलास्टिसिटी और मजबूती खो देते हैं। ऐसे में ऑक्सीजन रबर के कणों पर अटैक कर देती है, जिससे टायर फटने का खतरा रहता है। नाइट्रोजन ऑक्सीजन की अपेक्षा कूल होती है और रबर फ्रेंडली होती है। हालांकि नाइट्रोजन पूरी तरह शुद्ध नहीं होती। नाइट्रोफिल से टायर का इन्फ्लेशन कम हो जाता है और वह टायर का सामान्य रहने में मदद करती है। नाइट्रोजन लंबे समय तक टायर में रह सकती है, जबकि ऑक्सीजन जल्दी बाहर निकल जाती है।